नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ छोटी चिड़िया। एक बहुत ही सुंदर कहानी। एक घोंसले में एक प्यारी सी चिड़िया अपने 4 बच्चों के साथ रहा करती थी। वे सब साथ में हमेशा ही खुश रहते थे। मम्मी चिड़िया अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखती थी। वह अपने बच्चों के लिए खाना और पानी ले आती थी और उनका बहुत अच्छी सी पालन पोषण करती थी। मम्मी चिड़िया के सारे बच्चे अब उड़ने लायक हो गए थे। वह अपने बच्चों को आत्मनिर्भर बनाना चाहती थी ताकि वह खुद के लिए खाना पीना खोजना सीख पाए। मम्मी चिड़िया अपने सारे बच्चों को उड़ने का प्रशिक्षण देती है। वह रोज उन्हें उड़ना सिखाता है। धीरे धीरे उनके तीनों बच्चे उड़ना सीख जाते हैं, एक को छोड़कर जिसके पंख कमजोर थे और वह चाहकर भी उड़ नहीं पा रही थी। वह चिड़िया अपने भाई बहनों में सबसे छोटी थी। छोटी चिड़िया बहुत कोशिश करती उड़ने की, पर वह हर बार असफल हो जाती और इसी कारण छोटी चिड़िया के भाई बहन उसे बहुत चिढ़ाते और उसका बहुत मजाक उड़ाते। छोटी चिड़िया कुछ कर भी नहीं सकती थी। वह खाने के लिए दूसरों पर निर्भर थी। रोज मम्मी चिड़िया और उनके बाकी बच्चे खाने की तलाश में निकलते। छोटी चिड़िया घोंसले की साफ सफाई करता और उसका ख्याल रखती। एक दिन घोंसले की सफाई करते वक्त छोटी चिड़िया देखती है एक बिल्ली उनके घोंसले की तरफ बढ़ रही है। चिड़िया जैसे तैसे उड़कर जमीन से छोटे कंकड़ और लकड़ी के टुकड़े लेकर उस बिल्ली पर हमला करती है और वह बिल्ली वहां से चली जाती है। अब छोटी चिड़िया समझ गई थी कि आगे भी उन्हें ऐसी परेशानी आ सकती है और इसलिए वह बहुत सारे छोटे छोटे पत्थर और लकड़ी के कुछ टुकड़े जमा करके अपने घोंसले पर रख देती है। एक रात की बात है। मम्मी चिड़िया और उनके बच्चे घोंसले में बहुत ही सुकून से सो रहे थे। छोटी चिड़िया की नींद खुल जाती है और उसे कुछ आभास होता है। वह उठकर देखती है कि एक सांप चुपचाप उनके घोंसले की तरफ बढ़ रहा होता है। छोटी चिड़िया अपनी मम्मी और अपने भाई बहनों को उठाती है और उन सबको अपने जमा किए हुए पत्थर और लकड़ी के टुकड़े को उस पर हमला करने को कहती है। सारी चिड़िया ऐसा ही करती है और ऐसा करने के बाद वह सांप वहां से चला जाता है। सब मिलकर छोटी चिड़िया को उनकी जान बचाने के लिए धन्यवाद कहते हैं और उसके बाद वह छोटी चिड़िया को परेशान करना छोड़ देते हैं। मम्मी चिड़िया और उनके सारे बच्चे खुशी खुशी रहने लगते हैं। धन्यवाद।